अगर आपकी कार के स्टीयरिंग के आसपास से या फ्रंट एंड से कोई आवाज आ रही है जब आप गाड़ी के अंदर बैठे रहते हैं, तो आप उसको कैसे चेक करेंगे? बहुत से लोग इसको देखकर ये बोलेंगे कि इसमें पूरा सस्पेंशन सिस्टम चेंज होगा या बहुत लंबा चौड़ा खर्चा आपको बता देंगे। तो इसका सिंपल सा तरीका है, आप इसको इजीली ऐसे चेक कर सकते हैं कि अगर आप इसको ऐसे बैंग करेंगे टायर को, तो इसमें जो भी आवाज आ रही है, इसमें कोई भी आवाज नहीं आनी चाहिए, सिर्फ एक थर्ड आना चाहिए आपके ठोकने का। लेकिन अगर इसको बैंग करने में कुछ आवाज आ रही है, जैसे कि ये आवाज इस ब्रेक कैलिपर की है, अंदर से ये माइन्यूट सी एक नॉकिंग नॉइज करता है जो कि आपको इरिटेट करेगी, और जब ब्रेक लगाएंगे आप तो ये आवाज चली जाएगी। और इसी तरीके से आप और भी चीजें चेक कर सकते हैं कि अगर कोई सस्पेंशन सिस्टम में फॉल्ट है या कुछ बफर्स ढीले हो गए, जैसे कि रेयर सस्पेंशन में इसका जो बफर है वो टूट गया और ये प्लास्टिक का चीज हिल रही है और पीछे से भी एक आवाज आ रही है, इस टाइप की आवाज आ रही है और ये हिलने की आवाज आ रही है। तो इसको आप इस तरीके से डायग्नोस कर सकते हैं कि आपकी कार में कैसे आवाज आ रही है। लंबा चौड़ा खर्चा करने की जरूरत नहीं है, जो एक्जैक्ट प्रॉब्लम है उसको डायग्नोस करिए। ये रील पसंद आई, रील को लाइक कर दीजिएगा और फॉलो करना मत भूलिएगा।